क्या आपके घर में सर्दी खांसी लगातार सबको हो रही है? गले में दर्द या कफ बिल्कुल भी नहीं छोड़ता है, जो मुझे भी हुआ था कुछ दिन पहले। आपको मेरे लास्ट 2-3 वीडियो में पता चल गया होगा। तो बाहर से मिलावटी केमिकल कफ सिरप भूल जाइए और घर के रखे कुछ सामानों से ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए। बस 2 कप पीने से जीवन भर सर्दी खांसी कुछ भी नहीं छुएगी। तो हेलो दोस्तों, मैं हूँ संगीता। वेलकम टू माय चैनल टैप्स एंड किचन। तो आज मैं आपके साथ एक ऐसी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ जो बच्चे हो या बड़े सबको बहुत ही ज़्यादा काम आने वाले हैं, जिसकी मदद से मुझे भी बहुत ही आराम मिला है। मेरे बच्चों को भी मैं ये ज़रूर देती हूँ। तो हम यहाँ पे ले लेंगे काली मिर्च। तो काली मिर्च को ना हमें यहाँ पे दरदरा कूट लेना है, बिल्कुल भी इसका फाइन पाउडर नहीं बनाना है। तो काली मिर्च से होता क्या है ना, गला साफ होता है और बच्चे सोने के टाइम में नाक से बिल्कुल भी सांस नहीं ले पाते हैं, तो उनके नाक पूरा खुल जाते हैं और अगर सांस लेने भी प्रॉब्लम होता है ना, वो भी दूर हो जाता है। अभी हम यहाँ पे लेंगे एक पैन और इसमें जाएगा पानी। तो यहाँ पे मेज़रमेंट का थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ता है। मुझे यहाँ पे चाहिए 5 कप पानी। मुझे यहाँ पे बनाना है 2.5 कप काढ़ा, तो इसको आप चाय भी बोल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने 5 कप पानी डाल दिया है। अभी इसमें ऐड करेंगे पान। तो हाँ दोस्तों, जो पान हम खाते हैं ना, उसी पान का यहाँ पे इस्तेमाल करना है। तो मैंने ना यहाँ पे अभी फ्रेश पान तोड़ के लाई हूँ, आप देख सकते हैं। तो आप चाहो तो तुरंत पान के शॉप में से भी खरीद के ला सकते हैं। और यहाँ पे पान का ना बहुत ही ज़्यादा औषधीय गुण होता है। अगर मैं आपको बताने बैठी ना तो वीडियो यहाँ पे बहुत ही लंबा हो जाएगा। आप गूगल में भी सर्च करके देख सकते हैं। मैं आपको यहाँ पे शॉर्टकट से बता रही हूँ। पान के पत्तों से ना कफ और खांसी कम होने के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्प होती है और तुरंत ही इसका असर आना स्टार्ट हो जाता है। तो मैंने यहाँ पे 3 को बारीक काट के डाल दिया है। अभी यहाँ पे ऐड करेंगे तुलसी के पत्ते। तो मैंने यहाँ पे काला वाला तुलसी का पत्ता इस्तेमाल किया हुआ है। सर्दी बुखार में ये तुलसी का पत्ता बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है, तो इसको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। तो मैंने यहाँ पे काला वाला तुलसी का इस्तेमाल किया हुआ है, जो बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। यहाँ पे लेंगे अदरक और इसको ना हमें यहाँ पे कद्दूकस करके डाल देना है। आप चाहो तो यहाँ पे कूट के भी डाल सकते हैं। और अदरक डालने से सर्दी खांसी और गले में खराश सारे तुरंत ही कम हो जाते हैं और गले में आराम मिलता है। अभी इसमें ऐड करेंगे हल्दी। तो हल्दी डालने से बहुत ही ज़्यादा इसका फ़ायदा होता है। हल्दी से इन्फेक्शन कम होता है और इम्यूनिटी भी बढ़ता है। तो इम्यूनिटी बूस्टिंग में हमारा ये हल्दी बहुत ही ज़्यादा काम आता है। इसमें अभी ऐड कर देंगे सौंफ। तो सौंफ से बहुत ही हमें आराम मिलता है। मतलब अगर आपके गले में जलन हो, तुरंत ही ये काम करता है और इंस्टेंट हमारा ये जलन कम हो जाता है। और इसमें हम डाल देंगे अजवाइन भी। तो अजवाइन डालने से कफ निकलने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलती है और तुरंत ही हमें रिलैक्स मिलती है। इसमें ऐड करेंगे 2 इलायची। इलायची डालने से क्या होता है ना, हमारा जो विंड पाइप होता है, सांस नली, वो क्लीन हो जाता है। और दालचीनी डाल देंगे। तो दालचीनी बहुत ही शरीर के लिए गर्म है, तो बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। इसमें डालेंगे 4 से 5 लौंग। तो लौंग डालने से गले का दर्द बहुत ही मात्रा में कम हो जाता है। और इसमें डालेंगे 2 तेज पत्ता। और तेज पत्ता को हम ना हाथ में ही तोड़ के ऐड करेंगे। तेज पत्ता डालने से कफ कम होता है, खांसी से आराम मिलती है, गले का दर्द भी चले जाता है और सांस लेने में भी हेल्प मिलता है। अभी इसमें हमने जो दरदरा कूट के रखा हुआ है काली मिर्च, इसको भी डाल देंगे और इसमें डालेंगे गुड़ का पाउडर। तो मैंने यहाँ पे 1 टीस्पून ऐड किया हुआ है। गुड़ का पाउडर डालने से मिठास आता है और डाइजेशन के लिए भी अच्छा होता है। तो बच्चे आराम से पी लेंगे, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो इसमें ऐड कर देंगे अभी नमक। नमक ऑप्शनल है, मैं यहाँ पे ऐड करती हूँ। और इन सबको पहले अच्छे से मिला लेंगे, क्योंकि बच्चे तुरंत ही इसको नहीं पीते हैं। तो गुड़ डालने से उनको थोड़ा सा मीठा लगेगा और बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगा, वो पी लेंगे। तो यहाँ पे इसको हमें उबलने के लिए छोड़ देना है। तो देख सकते हैं मेरा यहाँ पे उबलना स्टार्ट हो चुका है। तो यहाँ पे
इसको हमें पूरा लो फ्लेम में छोड़ देना है उबलने के लिए। इसको हमें बिल्कुल भी हाई फ्लेम नहीं करना है, नहीं तो पानी तुरंत ही कम हो जाएगा और क्या होगा ना, इसका जितने भी औषधीय गुण है ना बिल्कुल भी पानी में नहीं आएगा। जितना धीरे धीरे ये उबलेंगे, उबल कर पूरा पानी में इसका औषधीय गुण आ जाएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं ये उबलते हुए ना मेरा यहाँ पे पूरा ये आधा हो चुका है। तो यहाँ पे मैंने कितना पानी डाला था और कितना हो चुका है, तो इसी स्टेज में हमें और नहीं उबालना है। ये पूरा आधा होके बहुत ही परफेक्ट हमारा बन चुका है। इसको अभी हम यहाँ पे छान के इस्तेमाल करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे अगर बड़े पी रहे हैं ना तो यहाँ पे 1 कप पिएंगे, अगर छोटे पी रहे हैं इनको आधा कप दीजिए। बहुत ही ज़्यादा ये फ़ायदेमंद है, क्योंकि अगर बाहर से हम कफ सिरप पीते हैं ना उसका बहुत ही ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट रहता है, और इससे बिल्कुल भी कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है और बहुत ही ज़्यादा तुरंत आराम भी मिलता है। अगर वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे ना, वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिए और चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।